अगर आप नशे के लिए कफ सिरप पीते हो तो याद रखना ये शराब से भी ज्यादा खतरनाक हो सकती है, क्योंकि खांसी की सिरप पीने से मध्य प्रदेश में 6 और राजस्थान में 2 मौत हो चुकी है। जब बच्चों के माता पिता डॉक्टर के पास शिकायत करने गए तो डॉक्टर विश्वास दिलाने के लिए खुद भी सिरप पी लिया, जिसके बाद पता चला कि डॉक्टर खुद 8 घंटों तक गाड़ी के अंदर बेहोश पड़ा है। इसके बाद सरकार ने इस मेडिसिन को बैन कर दिया। देखो, शराब में एथेनॉल होता है जो ज्यादा यूज करने के बाद दिल, दिमाग और लिवर पर नुकसान पहुंचा सकता है, लेकिन खांसी की सिरप में कोटीन और डीएक्सएम होते हैं जो किडनी फेलियर, बेहोशी और मौत जैसे हालात तुरंत पैदा कर सकता है, जैसा कि 2 राज्यों में देखा गया। इस वीडियो को उन दोस्तों के पास भेजो जो सिरप पीते हैं और कमेंट्स करके बताएं क्या अगला वीडियो सोल्यूशन पर बना दूं।